हेलो एवरीवन, कुक विद गुरमीत में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ तुलसी का काढ़ा। इस काढ़े के अनगिनत फायदे हैं। बदलते मौसम की वजह से होने वाली सर्दी, जुकाम, खांसी, थ्रोट इन्फेक्शन, सर दर्द जैसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स के लिए ये काढ़ा आपको बहुत राहत देगा। वैसे भी तुलसी हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाती है। तो चलिए काढ़े की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ मैंने ले ली है 15 से 20 तुलसी की पत्तियां, आधा इंच लिया है अदरक। इसे इस तरह से बारीक बारीक मैंने कट कर लिया है। और साथ ही लेंगे कुछ बेसिक से मसाले जो कि हमारे घर में ही अवेलेबल होते हैं। यहाँ मैंने ली है लौंग, 2 लौंग ली है, 2 हरी इलायची, इसको इस तरह से थोड़ा सा तोड़कर फिर लेंगे एक टुकड़ा दालचीनी का, या फिर दालचीनी का पाउडर भी आप ले सकते हैं। 8 से 10 काली मिर्ची, थोड़ी सी हल्दी और नमक। आधा छोटा चम्मच लेंगे हम शहद। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले एक पैन में ले लेते हैं हम पानी। तो पानी की क्वांटिटी जितना भी आपको काढ़ा बनाना है ना, उसकी डबल क्वांटिटी हम पानी की लेंगे। इसको इतना बॉईल करते हैं कि काढ़े की क्वांटिटी जो है ना वो आधी रह जाती है। तो जैसे ही पानी बॉईल होता है उसमें हम डाल देंगे अदरक और तुलसी की पत्तियां। ध्यान रखिए तुलसी की पत्तियों को अच्छी तरह से वॉश करें, देन आप इस काढ़े में इसे यूज करें। और अब ऐड कर देंगे बाकी के इंग्रेडिएंट्स, यानी कि ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे। 2 से 3 मिनट तक हाई फ्लेम पे हम इसे बॉईल होने देंगे। और उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और टोटल 8 से 10 मिनट तक हम इसे बॉईल होने देंगे। या जब तक कि ये पानी आधा ना रह जाए तब तक हम इसे बॉईल करेंगे। आप चाहें तो इसे ढककर भी बॉईल कर सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे ढक दें और इसे 8 से 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। और आप देखेंगे थोड़ी ही देर में ये जो काढ़ा है इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम हो चुकी है। और अब ऐड कर देंगे हम इसमें शहद। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच शहद लिया है। जब भी सर्दी, खांसी, जुकाम हो ना, इस काढ़े को जरूर ट्राई करें। और नहीं हो तो भी आप इसे पी सकते हैं। वीक में एक बार पी लेंगे तो सर्दी जुकाम से आप बचे रहेंगे। तो ये काढ़ा रेडी हो चुका है। अब इसे हम छान लेते हैं। और अब इस काढ़े को ना रूम टेम्परेचर पे आने दें। जब हल्का गुनगुना हो तभी इसे पिएं। तो इस काढ़े की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और देखते रहिए कुक विद गुरमीत। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय बाय।